Mr. Vivek Bindra, founder and CEO of Bada Business, also joins us on the show. Mr. Bindra, thank you for being here. India has lost, a great human, a great humanitarian, a person who, in fact, lived for others. He lived for India. And, you know, if I can say this, he died for India. You know, he spent the last day of his life working towards the causes that he thought were dear to his heart and the ones that could profit the country in more ways than one. Your thoughts on his demise? My thought is very simple. This is after a very long time that I ever felt in my life that sometimes when you feel that when your father passes away, the feeling, similar feeling. Let me give you an organizational picture first. See, it is very easily understood that 90% startup, they fail within the 5 years, first 5 years. Only 5% startup will sustain over 10 years. 0.01% companies will sustain for 100 years. Tata is one of the companies which has sustained over 150 years. In over 100 countries, with over 100 companies in for over 100 years. Today, Tata Group is operating at that massive level. I'll tell you the phase one. The phase one started in 1868, which was started by Jamshedji Tata himself. And then he handed over to Sir Dorabji Tata when he had a clear plan of how Tata Steel would work. And then the phase two started in 1932 when Nawarji Sakalwata and J.R.D. Tata, they started after 1932 till 1981, 89 in fact. And then came expansion. Now this was the game changer. 1990 onwards, Sir Ratan Tata came over. And he started as a blue-collar employee, of course, ek mazdoor ki tarah kaam kiya, but in the blast gas furnaces. But then post that, guy who started in Mumbai and Shimla, did BSc in structural designing and Cornell University and Harvard University, and the father was Naval Tata and Suni Tata, that both got separated. Ek hi takleef mere ko rahi, parivar ka pyar nahi mila kabhi zindagi mein, na maa baap ka pyar mila, ना पत्नी का प्यार मिला, ना प्रेमिका का प्यार मिला, लेकिन जिंदगी भर धंधे में, बिजनेस में ही वॉज फोकस्ड. चाइल्डहुड वॉज स्पेंट एंड ऑफकोर्स इन लग्जरी. ही हैड 50 सर्वेंट्स, रोल्स रॉयस, लेकिन प्रेम की कमी थी, बट दैट इमोशनल स्टेबिलिटी वॉज स्टिल देयर. अद्भुत है ये. ये नहीं मिलता देखने को कि इतना इमोशनली डैमेज किया आप किसी इंसान को, फिर भी इतना स्टेबल हो इमोशनली. अंडर हिज स्टीवर्डशिप TCS वेंट पब्लिक, टाटा मोटर्स इन न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज. विदेशी कंपनियां खरीदते गए, टेटली, देवू, है ना, एंड देन कुरस ग्रुप, जैगुआर लैंड रोवर, $6 बिलियन की कंपनी को $108 बिलियन का बना दिया. लेट मी टेल यू समथिंग, मैं आई एम अनहैप्पी. पद्म भूषण इन 2000, पद्म विभूषण इन 2008, लेकिन आज भारत रत्न अगर मिलना चाहिए, नेहरू जी को मिल गया, सबको मिल गया, कितने लोग को मिले, रतन टाटा शुड गेट द भारत रत्न. Honorary Knight Commander of the Order, the Grand Cross, most excellent order of the British Empire, UK title, sir, उन्होंने दिया इनको. भारत रत्न नहीं दे सकते क्यों? गुस्सा है मेरे को इस बात का. Grand Cordon of the Order, Rising Sun, Japan. अरे भारत रत्न दो भाई. मैं 2020 में मैंने ये कैंपेन चालू किया था कि उनके जीते जी भारत रत्न दो. आज उनको श्रद्धांजलि के रूप में दे दो भाई. जिस यूनिवर्सिटी जाते हैं उनको डॉक्टरेट अवार्ड मिलता. हाँ, कितनी जितनी यूनिवर्सिटीज में डॉक्टरेट अवार्ड मिला आपको जान के हैरानी होगी. ये वही सर रतन टाटा है जिन्होंने अपने समय में 40 गुना और 80 गुना कंपनी को ग्रो किया. आपको हैरानी होगी जान करके कि 40 टाइम्स प्रॉफिट बढ़ा इनका, 50 टाइम्स इनका प्रॉफिट बढ़ा, 40 टाइम्स रेवेन्यू बढ़ा अंडर हिज 20 ईयर्स दैट ही एक्चुअली गिव टू टाटा ग्रुप. ये वही रतन टाटा है जो दिल से काम करते हैं, डील से काम नहीं करते. कोई डील करता है, कोई दिल से काम करता है, कोई डील से काम करता है. एपिटोम ऑफ लॉयल्टी, जिस देवी जी से उन्होंने प्रेम किया, इंडो चाइना वॉर के चक्कर में आ नहीं पाए, नहीं गए छोड़, वो दोबारा कभी किसी से बात ही नहीं करी इन्होंने. इंस्पायरिंग लीडर ऐसे कि खुद अगर टायर का पंचर लगाना तो खुद टायर पंचर लगाने में लग जाए. अब लोग अपना चाय कॉफी पी रहे हैं, अपना टायर का पंचर लगा रहे गाड़ी का. ऐसा इनका कंपैशन था जो सबसे ज्यादा इंस्पायर मुझे किया, जो सबसे ज्यादा जिस चीज से मुझे इंस्पिरेशन मिला कि करुणा को कारण की जरूरत नहीं, वो चीज थी. चलिए ये बताइए कि आजकल की जनरेशन जो है, मिस्टर बिंद्रा ये बताइए कि आजकल की जो जनरेशन है वो मिस्टर रतन टाटा से क्या सीख सकती है? देखो आपसे मैं एक बात शेयर करूंगा.
कि अगर आप भी आज न्यूज एक्स में काम कर रहे हो, मैं बहुत सम्मान करता हूँ कार्तिक शर्मा जी का, बहुत सम्मान करूंगा सारे न्यूज चैनल के ओनर्स का। अगर आपके परिवार में तकलीफ आ जाए तो उनका तो ध्यान रख लेंगे। कार्तिक शर्मा जी से मैं ये उम्मीद जरूर करता हूं, बहुत अच्छे इंसान है। वैसे ही मैं आज तक टीवी टुडे नेटवर्क से भी ये उम्मीद करता हूं, बहुत अच्छे इंसान है कल्ली पूरी सब के सब। लेकिन अगर वहां पे ध्यान तो जाए कि सड़क पे किसी का नोएडा के अंदर, आप एक बात बताओ मुझे, इतना जवाब दे दीजिएगा, रेलवे के एम्प्लॉय, पुलिस के एम्प्लॉय, पेडेस्ट्रियन, चाय वाला, भेलपुरी वाला, गुब्बारे वाला, पाव भाजी वाला, पान वाला, दुकान वाला, टाटा ग्रुप में रतन टाटा, उनके घर में 26/11 के हमले के बाद आकर के पाकिस्तान से हमला, उनके घर चले गए, पाव भाजी वाले के, गुब्बारे वाले के, भेलपुरी वाले के घर, पान वाले के घर, पुलिस वालों के घर, पेडेस्ट्रियन जो कोई जा रहा है उसके घर चले गए। ऐसे व्यक्ति है ना, हायरिंग में ये नहीं देखते कि मैं इनको ट्रेन कैसे करूं, रिवॉर्ड, रिकग्निशन, मैनुअल, ये वो, एचआर सिस्टम, ये देखते हैं वैल्यूज क्या, कैरेक्टर क्या सामने वाले के, उस हिसाब से हायरिंग की इन्होंने। आप मालूम है करमबीर सिंह, मैं आज रतन टाटा जी के साथ में करमबीर सिंह की तारीफ करूंगा, ये जनरल मैनेजर था ताज होटल का, इसका अपना बेटा 14 साल का, अपना बेटा समर 5 साल का, इसकी अपनी पत्नी, वहां उनका देहांत हो गया ताज होटल में, ये लोगों को बचाने में लगा हुआ, क्यों? क्योंकि ये इनकी हायरिंग का सिस्टम ही ऐसा कैरेक्टर वैल्यूज करा। ये नेशन बिफोर बिजनेस, पाकिस्तान से फोन आया इनको कि हम आपका टाटा ग्रुप को होटल को वो करते हैं, बिल्कुल एकदम रीडू कर देते हैं, बढ़िया बना देते हैं। कांग्रेस के किसी लीडर का फोन आया दिल्ली से, ये बोले तुम, यू आर शेमलेस, आई एम नॉट शेमलेस, फोन काट दिया उन्होंने। जब इनको टाटा सूमो का इस समय ऑर्डर नहीं मिल रहे थे, टाटा सूमो का ऑर्डर आया पाकिस्तान से, इन्होंने डांट दिया उनको, पाकिस्तान में नहीं देंगे हम। ऐसा कमिटमेंट वाले आदमी मिलते नहीं भैया। बिल्कुल ठीक है, आपने मुझे एक दो मिनट दिए, तो मैं एक दो मिनट और कह देता हूँ आपको और अपनी बात को समराइज कर देता हूं मैं। रतन टाटा ने, ऐसे व्यक्ति है, जब ये पीपल्स पर्सन, लेबर यूनियन एक बार खड़ी हो गई, हमको नहीं मिला, क्या कहते हैं उसको, जो मार पिटाई चालू कर दी, स्ट्राइक कर दिया, टाटा मोटर्स की बात बता रहा हूं मैं आपको, पुरानी कहानी सुना रहा हूं आज आपको, मैनेजमेंट के अगेंस्ट चले गए कि हमको बोनस नहीं मिला, बोनस नहीं मिला, बोनस नहीं। रतन टाटा जाके जमीन पर लेबर के साथ बैठ गए, हाँ जी बोनस दो लेबर को, लेबर का इतना टर्न अराउंड हो गया उस समय, आप तो साइकोलॉजिकल टर्न अराउंड, आप समझोगे नहीं, साइकोलॉजिकल टर्न अराउंड हो गया, लेबर साथ में खड़ी हो गई, नहीं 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 हमें नहीं चाहिए बोनस, हम रतन टाटा के साथ में। ऐसा आदमी नहीं मिला दोबारा कभी, ये फेलियर को रिवॉर्ड करने वाले आदमी थे। बिल्कुल ठीक कहा आपने, आपने मेरे को बुलाया, मेरा वर्ड्स पर मिनट ज्यादा होता है, ये क्या कहते हैं, फेलियर इज गोल्ड माइन, फेलियर इज गोल्ड माइन, बिल्कुल ठीक कहा, फेलियर को अवॉर्ड करो, रिवॉर्ड करो। फॉर मोर सच वीडियोस सब्सक्राइब टू द न्यूज़ एक्स YouTube चैनल, हिट द बेल आइकन।